नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है परवेश कुमार। आप सभी का स्वागत है मेरा डॉक्टर मैथ सीरीज के इस नेक्स्ट पार्ट में। आज हम बात करने वाले हैं कफ प्रकृति के बारे में। इससे पहले मैंने कफवात और पित्त प्रकृति के ऊपर एक वीडियो शूट किए हैं, उनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप जाके देख सकते हैं। अब हम देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि कफ क्या है, कैसे आपकी बॉडी के ऊपर ये काम करता है, कफ अगर इम्बैलेंस कंडीशन में चला जाए तो कौन कौन से सिम्टम्स आपकी बॉडी के ऊपर दिखाई देंगे, साथ ही आप उसको बैलेंस कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि कफ होता क्या है। आयुर्वेद के अनुसार कफ हमारी बॉडी में वहाँ मौजूद होता है जहाँ जहाँ मॉइस्चर है, जहाँ जहाँ नमी है, या फिर इसको ऐसे कह सकते हैं कि वाटर एलिमेंट बॉडी में जहाँ जहाँ है वहाँ कफ है। कफ का मुख्य काम है बॉडी को न्यूट्रिशन देना, ऑल ओवर बॉडी को, साथ ही ज्वाइंट्स को लुब्रिकेशन देना, चिकनाहट देना, मॉइस्चर प्रदान करना। इसके अलावा कफ के मुख्य काम है बॉडी ग्रोथ करना, सेक्सुअल एक्टिविटीज़ को इम्प्रूव करना, हमारे सेक्सुअल फंक्शनिंग को बढ़ाना, साथ ही शरीर को स्ट्रॉन्गनेस देना, हमारी मसल्स ग्रोथ करना, शरीर को ग्रोथ करना, बॉडी के पार्ट्स को चिकनाहट देना, लुब्रिकेशन प्रदान करना, हमारी जो मेंटल एबिलिटी है उसको स्टेबल करना, हैप्पीनेस फील करवाना, कॉन्फिडेंस फील करवाना, ये सभी गुण हैं कफ की वजह से। अब हम बात करते हैं कि अगर ये कफ इम्बैलेंस कंडीशन में चला जाए, बढ़ जाए या घट जाए, तो इन दो कंडीशंस में बॉडी पे ऊपर क्या प्रभाव पड़ेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कफ अगर बढ़ जाए तो हमारे शरीर के ऊपर कौन से लक्षण दिखाई देंगे। तो कफ अगर बढ़ जाएगा तो ऑयली स्किन हो जाएगी, हमारी शरीर भारीपन फील होगा, लेजीनेस फील होगा, बहुत ज़्यादा नींद आएगी, आप हार्ड वर्क करने से थक जाएंगे, मेंटल स्टेबिलिटी नहीं रहेगी, आप हमेशा लेजीनेस जैसा फील करेंगे, आपका डाइजेशन पावर है वो बिल्कुल स्लो हो जाएगा, आपकी आंखों से बहुत अधिक पानी आना, मुंह का स्वाद मीठा, हल्का मीठा हो जाना, ये सभी सिम्टम्स हैं कफ के बढ़ने के। अब हम बात करते हैं उन कारणों के बारे में जो ये हमें दर्शाते हैं कि बॉडी में कफ की जो मात्रा है वो कम हो गई है। तो कफ की मात्रा घटने से सबसे पहला सिम्टम्स दिखता है हमारे जॉइंट्स के ऊपर। जॉइंट्स के अंदर लुब्रिकेशन खत्म होने लगता है और उनके अंदर शून्यपन आपको फील होगा। उसके बाद आपकी जो स्किन है वो ड्राई होने लगेगी, आंखों के अंदर आपको ड्राइनेस फील होगी, बॉडी का जो डाइजेशन है वो डिस्टर्ब हो जाएगा। ये कुछ कारण हैं, सिम्टम्स हैं जिनको देख के आप आसानी से समझ जाएंगे कि इसकी बॉडी में कब बढ़ा हुआ है या घटा हुआ है। अब इस इम्बैलेंस कंडीशन को बैलेंस कैसे किया जाए, उससे पहले हम ये जानते हैं कि ऐसी कंडीशन बॉडी में बनती क्यों है, कौन से ऐसी कारण, कौन सी ऐसी हमारी आदतें हैं जिनकी वजह से कफ इम्बैलेंस होता है। तो सबसे पहली आदत की बात करूं तो वह है हमारी इम्बैलेंस्ड लाइफस्टाइल, हमारा जीने का तरीका, हमारा खाने और पीने का समय निर्धारित ना होना, गलत समय पे खाना खाना, बहुत अधिक मीठे ठंडे पदार्थों का अधिक सेवन, फिजिकल एक्टिविटीज़ बिल्कुल ना करना। इसके अलावा दोस्तों जिन लोगों की कफ प्रकृति है उनकी बॉडी में सामान्य कारणों से भी कफ बढ़ जाता है, जैसे ठंडे पदार्थों का वो अगर थोड़ा भी सेवन करें या फिर ठंडी हवा में चले जाएं या ठंडे एनवायरनमेंट के टच में आएँ तो उनको जल्दी से ही कोल्ड ऐसी बीमारियां होने लगती हैं, जैसे खांसी होना, कोल्ड होना, जुकाम होना, ऐसी समस्याएं होने लगती हैं, क्योंकि उन लोगों की बॉडी ज़्यादा रिस्पॉन्ड करती है ठंड के प्रति। तो उन लोगों को ज़्यादा सजग और अवेयर रहने की आवश्यकता होती है। अब हम बात करते हैं इस इम्बैलेंस कंडीशन को हम बैलेंस कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें काम करना होगा अपनी लाइफस्टाइल के ऊपर। हमें सोने जागने का, खाने पीने का एक निश्चित समय निर्धारित करना होगा, पर्याप्त नींद लेनी होगी। रात के समय कुछ हमारी डाइट के अंदर हम ऐसा ऐड करें जो गर्म प्रकृति का हो, गर्म तासीर के फूड प्रोडक्ट्स हम खाएँ, जैसे काली मिर्च हुई, शहद हुआ, इन चीज़ों को हम ऐड करें। गर्म वाटर पिएं, साथ ही ऑयल मसाज करके धूप में लेट सकते हैं, सनबाथ ले सकते हैं, उसके बाद वाटर गर्म पानी से स्नान करें। इसके साथ साथ आप अपने खाने के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें रखें, डालें जो गर्म प्रकृति की हैं, जैसे गुड़ आप खा सकते हैं जो आपको इस चीज़ से बचाएगा। गुड़ के ऊपर मैंने एक स्पेशल वीडियो शूट किया है, जल्दी ही रिसेंटली आपको मिल जाएगा। दोस्तों इसके साथ साथ अगर हम बात करें मॉडर्न मेडिकल साइंस की, तो कफ वृद्धि का मॉडर्न मेडिकल साइंस के अनुसार एक रीज़न है। उनके अनुसार जब हमारी बॉडी में फॉस्फोरस की मात्रा कम हो जाती है तो कफ की वृद्धि होती है। तो हमें अपनी डाइट के अंदर उन फूड प्रोडक्ट्स को ऐड करना चाहिए जिनमें फॉस्फोरस पाया जाता है। तो दो ऐसे फूड प्रोडक्ट मैंने नोट किए हैं जो हम सर्दी के समय खा सकते हैं और उनके अंदर उनकी तासीर भी गर्म है और वो फॉस्फोरस से भरे हुए हैं, जैसे शहद और गुड़। आप इन दोनों फूड प्रोडक्ट्स को अपनी डाइट में सम्मिलित करें जिससे आपको पर्याप्त मात्रा में फॉस्फोरस मिले और आपकी बॉडी में बढ़े हुए कफ की मात्रा कम हो। अब इनको खाना कैसे है, गुड़ को आप खाने के बाद खा सकते हैं, साथ ही शहद है उसको आप दूध में डाल के पी सकते हैं। तो ये कुछ टिप्स थे जिनके थ्रू आप अपनी बॉडी में कफ को बैलेंस कर सकते हैं। तो वीडियो अगर आप दोस्तों इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको अपकमिंग नोटिफिकेशंस मिलते रहें।
इस टॉपिक से संबंधित या हेल्थ से रिलेटेड कोई भी आपका इश्यू हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। स्टे हेल्दी, बी हैप्पी। जय हिंद।